الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون محترم حضرین, دکتور ناصر بن عبد الکریم العقل سعودی عرب کے ایک مشہور عالم ہیں جو جامعہ یونیورسٹی محمد بن سعود امام محمد بن سعود الاسلامیہ کے کلیہ اصول الدین کے کالج کے استاذ ہیں, عقیدہ اور مذاہب پڑھانے کے. ان کی بڑی جامع ایک کتاب ہے, مقدمات و قواعد فی منہج السلف فی العقیدہ, عقیدے میں سلف کے منہج کے کچھ مقدمات اور کچھ اصول قاعدے. یہ کتاب اس لائق ہے کہ ہمارے یہاں نئی نسل کے نوجوانوں کو, بلکہ بزرگوں کو بھی, مرد اور خواتین کو اس کے اصول و ضوابط پڑھائے جائیں. منگلور کے تدریبی پروگرام میں نے اس کے ایک حصے کے دروس دیے. اس میں ایک ذہنی عنوان ہے کہ اہل سنت والجماعت کا شریعت کو حاصل کرنے, اصولوں کو لینے کا مصدر کیا ہے. منہج التلقی ان دا اہل سنت والجماعت, اہل سنت والجماعت کے یہاں تلقی کا منہج, یعنی قرآن و حدیث یا دین کس طرح سے لیا جائے, کیا اصول اور ضابطے ہوں, کس طریقے سے قرآن و حدیث کو مانا جائے, ان سے استدلال کیا جائے, اپنے زندگی کے معاملات میں اس سے ہدایت اخذ کی جائے, اس کا کیا اصول ہے, ان کے اصول ضابطے کیا ہیں, یہ بیان کرتے ہوئے متعدد اصول و ضوابط کا ذکر کیا. میں آج کے خطبے میں انہی کے ضمن میں دو موٹے قاعدے جو بہت واضح ہیں پیش کرنا چاہتا ہوں, ایک قاعدہ نمبر 4 اور ایک 5 کے تحت. چوتھے ضمن میں, چوتھے قاعدے کے تحت انہوں نے کہا کہ اہل سنت والجماعت کا قاعدہ یہ ہے کہ اللہ اور رسول کی بات کو تسلیم کر لیا جائے اور اسے پورے طریقے سے, پورے دل سے قبول کیا جائے. التسلیم والقبول للحق, حق کو تسلیم کر لینا, قبول کر لینا. اس ضمن میں وہ کہتے ہیں, صرف دو تین جملہ کہہ کے قرآن کی دو آیتوں کا استدلال کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سراپا سر تسلیم خم کر دیے بغیر, ظاہراً بھی اور باطناً بھی, یعنی ظاہر میں بھی آدمی اللہ اور رسول کی بات کو مان لے وے اور دل میں بھی پورے طریقے سے اس پر مطمئن رہے, دل میں بھی کہیں کوئی کھٹک, جھجک, اعتراض نہ رہے کہ یہ اللہ کے اور رسول کی بات ہے, میں مانتا ہوں. ظاہراً اور باطناً اس کو قبول کیے ہوئے, تسلیم کیے بغیر چارہ نہیں ہے. اگر کوئی شخص ایسا نہیں کرتا تو قرآن و حدیث کا کے ماننے کا اگر دعویٰ بھی کرے تو اس کا یہ دعویٰ صحیح نہیں ہوگا. چنانچہ انسان کا دین اخذ کرنے کا معاملہ اس وقت صحیح ہوگا جب وہ اللہ اور رسول کی بات پر ظاہراً اور باطناً سر تسلیم خم کرے, اسے قبول کرے. اور یہ تسلیم کس پر منحصر ہے, جس کو ہم تسلیم یا سر تسلیم خم کر دینا, میں ترجمہ کر رہا ہوں, کیا مطلب ہوگا, کہہ رہے کہ یہ مشتمل ہے تصدیق پر, قبول پر, اذعان پر, رضا اور امتثال پر. یعنی ہم سر تسلیم خم کرنے والے کب ہوں گے, جب پہلے تصدیق کریں کہ یہ اللہ اور رسول کی بات ہے, ہم مانتے ہیں, سچ ہے, تصدیق کریں, اسے قبول کریں, اس کو رد نہیں کریں, اذعان یعنی توجہ سے سنیں, غور کریں, اس پر راضی رہیں, رضا اور رضا, راضی دل سے ہوتا ہے آدمی, والے امتثال اور ظاہر میں اس کی تعمیل کرے, اندر سے راضی بھی ہو اور باہر اس کی تعمیل بھی کرے اپنی طاقت کے مطابق. اس سلسلے میں اتنی بات کہہ کے یہ قاعدہ بتا کر شیخ نے
कुरान की दो आयतें नकल की जो बड़ी मशहूर हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान, फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदु फी अनफुसिहिम हरजा मिम्मा कज़ैता व युसल्लिमु तस्लीमा। पहली आयत यह पेश की कि तुम्हारे रब की कसम कि वो लोग मोमिन नहीं हो सकते, हाँ मोमिन नहीं हो सकते यहाँ तक के अपने झगड़ों के सिलसिले में, जो आपस में नेजा हो उसके सिलसिले में आपको हकम ना बनाए। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं तो आपको जाके सालिस बनाना, काजी बनाना, ये जाहिर में भी था, और आज जो हमारे लिए काजी और हकम बनाने का की बात है तो वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और आपकी सुन्नत के फैसले हैं कि हमारे दरमियान कोई झगड़ा हो, मिसाल के तौर पे लेन देन का, विरासत का झगड़ा है, भाई भाई का झगड़ा, भाई बहन का झगड़ा, या मसलक के झगड़े हैं कि ये सुन्नत है या सुन्नत नहीं है, दीन का ये तरीका है या नहीं है, तो अब हमारा इख्तिलाफ हुआ तो हम अल्लाह के रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकम बनाएं कि ठीक है हाँ आप ये काम करते हैं इसको दीन कहते हैं, मैं इसको दीन कहता हूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं। हाँ इख्तिलाफ हुआ कि मीलादुन्नबी मनाना चाहिए कि नहीं मनाना चाहिए, महफिल मीलाद मुनक्किद करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, अल्लाह के रसूल को हकम बनाइए, कुरान कह रहा है नहीं बनाया तो मोमिन नहीं है। हाँ अल्लाह ने कहा तुम्हारे रब की कसम वो मोमिन नहीं है। अब जितने इख्तिलाफात हैं मैंने एक दो मिसाल दी, हम बहुत सारे नमाज के तरीकों में, हाँ और लेन देन के मामलात में, हलाल हराम में, दीन का कोई भी मामला हो जिसमें झगड़ा है, अकीदे का मामला, हाँ सैयद कुतुब साहब, मौलाना मौदूदी साहब, फला साहब, डॉक्टर असरार साहब, अली इंजीनियर साहब, हाँ शिया हजरात और कादियानी लोग, फला लोग, फला लोग, ये कहते हैं अहलुस सुन्ना वल जमा ये कहते हैं, सबको खंगाल लो कि ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं, तो वो टीवी पे आता है, उसके लाइक करने वाले बहुत हैं, उसकी किताबें बहुत छपी है, वो बहुत मशहूर है, बड़ा दानिश्वर है, उसके पीछे चलने वाले बहुत से हैं, फॉलोअर्स हैं, तो क्या इस बुनियाद पर उसको सही मानेंगे? नहीं, ये कायदा दिया अल्लाह ने, रसूल को हकम बनाइए और देखिए कि फलां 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 उसकी बात रसूल के मुताबिक है या नहीं, अगर रसूल का फैसला उसके मुआफिक है तो कबूल सरे तस्लीम खम, और रसूल के खिलाफ है तो वो कितना भी बड़ा इंसान हो, कितना भी मशहूर हो, कैसी भी करामत उसके ताल्लुक से मशहूर हो, बयान की जाती हो, उसकी बात हमारे लिए काबिल कबूल नहीं हो सकती, नहीं होनी चाहिए। अगर कोई करता है और रसूल की बात को, फैसले को रद्द करता है तो रब ने कसम खाकर कही कि वो मोमिन नहीं है। तुम्हारे अपने इख्तिलाफात में जब तक तुम हकम ना बना लो, फिर आगे इतना ही नहीं कि हकम बना लिया, कहते हैं ठीक है हदीस देख लेते हैं, अब हदीस आ गई, अब हदीस आने के बाद कहा कि ठीक है हम मानते तो हैं कि यह हदीस है लेकिन हम फला मसलक को मानने वाले हैं, तो हमारे इमाम का जो कौल है हम उसकी तकलीद करते हैं, गोया तकलीद ज्यादा जरूरी हो गई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानने से। यह अमल है आम, एक आदमी चिश्तिया, कादरिया, नक्शबंदिया या फलानिया और ढिमाकिया किसी और सिलसिले से वाबस्ता है, पीर साहब के हाथ पे बयात किया है, आप उसको पीर साहब के खिलाफ कुरान हदीस की बहुत सी दलीलें दे डालें, वो सुनने को तैयार नहीं होगा, मानने की क्या बात करें। ये एक आयत को अगर हम पैमाना बनाएं तो रब की कसम, जो मुसलमानों में बहुत सारे वो लोग नजर आएंगे जिनको रब ने अपनी कसम खा के कहा कि वो मोमिन नहीं है, और हम और आप जो कुरान हदीस को मानने का दावा करते हैं, यहां कुछ लोग ये जो बातें हम कह रहे हैं, कुछ लोग इल्मी और उसूली बुनियाद पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकम बनाते नहीं या हकम बना के बाद मानते नहीं कि उनके पास कुछ कायदे हैं, हमारे इमाम, हमारी तकलीद, हमारा सिलसिला, हमने उस पर बयात की है, तो अब आपने पीर साहब की बयात कर ली तो मोहम्मद रसूलुल्लाह को छोड़ दिया, अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह को मानने के शरायत में शामिल है कि आप अल्लाह के रसूल को रसूल मानकर आपकी सारी बातों पर इनकियाद करेंगे, ताबेदारी करेंगे, उसको कबूल करेंगे, उसको उसके आपसे मोहब्बत करेंगे, आपकी बातों से मोहब्बत करेंगे, ये शरायत ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ शरायत मोहम्मद रसूलुल्लाह भी आप देख लीजिए। आपका मोहम्मद रसूलुल्लाह कहना उस वक्त तक सही नहीं होगा जब तक ये शरायत ना पाई जाए। अब आप अल्लाह के रसूल की बात को रद्द करके फना बुजुर्ग, फना पीर, फना दानिश्वर, हमारे फना साहब, इनकी बात को अगर आपने माना तो अल्लाह कह रहा है तुम्हारे रब की कसम वो मोमिन नहीं है जो आपको झगड़ों में हकम ना बनाए। सुम्मा ला यजिदु फी अनफुसिहिम हरजा मिम्मा कज़ैत, पहली शर्त कुरान कह रहा है,
बहुत गौर से, हमारे ईमान का सवाल है। लोग सरसरी गुजर जाते हैं, इन चीजों को अहमियत नहीं देते, नतीजा यह है कि गुमराहियों में पड़े रहते हैं। फिर अपने दिल पे सुमला यजीदु फी अनफुसहिम हरजा, फिर अपने दिल में कोई हरज, कोई तंगी महसूस ना करें आपके फैसले से। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकम बनाया अपने इख्तिलाफ में, मीलादुन नबी मनाना चाहिए कि नहीं मनाना चाहिए, अल्लाह के रसूल से पूछा, अल्लाह के रसूल ने नहीं बताया तो फैसला हो गया कि ये दीन नहीं हो सकता, दीन नहीं है, फैसला हो गया, अब नहीं माना आपने, अमलन नहीं माना। वयुसल्लिमु तस्लीमा, दिल में तंगी भी ना हो और पूरे तरीके से सरे तस्लीम खम भी ना कर दे। तो दिल में तंगी ये अंदर से मानना हुआ, और सरे तस्लीम का करना, खम कर देना, कर देना ये बाहर से मानना हुआ। यानी अल्लाह के रसूल सल्लम की बात जाहिर में भी कबूल करे, बातिन में भी माने, दिल में एतराज चुभन खटक ना रहे कि चलो ठीक है, मेरा दिल तो नहीं मानता कि बहन को हिस्सा देना चाहिए, बेटी का यह हक बनता है, लेकिन अब फतवा आ गया है, कुरान हदीस का यही फैसला है, तो हम ना चाहते हुए दे दें। अगर आपके दिल में इस तरह की तंगी भी है तो अल्लाह कह रहा है आप मोमिन नहीं है, कामिल मोमिन नहीं है, या अगर इनकार है तो मुकम्मल मोमिन नहीं है, ये एक अलग बहस है। इस आयत को नकल करने के बाद एक और आयत नकल की शेख ने, कहा ये सूरह नूर की मशहूर आयत है, इन्ना माकाना कौलल मुमिनीन इज़ा दुउ इलल्लाह इलल्लाह व रसूलिही लियहकुम बैनहुम अन यकूलू समिअना व अताना, कि यकीनन मोमिनीन की कौल जब उन्हें अल्लाह की तरफ और जब उन्हें अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बुलाया जाता है। हमने मुसलमानों से कहा कि ठीक है ये मसला है, अल्लाह और रसूल का फैसला मान लो, अल्लाह और रसूल की तालीमात को इख्तियार कर लो, सिंपल सादी वाजे बात। हाँ, पढ़ा लिखा ही नहीं, एक आम आदमी जो पढ़ा लिखा नहीं है उसे भी ये बात आसानी से समझ में आ सकती है, लेकिन मानते नहीं हैं लोग। कुरान हदीस को मानने का दावा, वही अभी जो आएगी बहस जो मैं उसूल बता रहा हूं, कि मुसलमानों में बहुत सारे ऐसे नजर आएंगे जो कुरान और हदीस के मियार पर ईमान वाले नहीं मान कहलाएंगे। तो अल्लाह कह रहा है कि अगर अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बाहम के मामले का फैसला करने के लिए दावत दी जाए, अगर बुलाया जाए, तो ऐसे में जो मुसलमान है मोमिनीन है उनका किरदार मौकिफ और तरीका क्या होता है? कुरान कह रहा है अन यकूलू समिअना व अताना, वो ये कहते हैं कि हमने सुन लिया और मान लिया। यहां समय इजाबत है, सिर्फ कान से सुनना नहीं जैसे हम लोग तकरीर खुतबा सुनते हैं, ये सुन लेना ये मुराद नहीं है। सुनना दो तरीके का होता है, एक सिर्फ आवाज सुनना, एक सुनकर मानना, जिसको समाए इजाबत कहते हैं। तो हमने समो ताअत कर ली, अल्लाह की बात सुन ली, रसूल की बात सुन ली और मान भी लिया, उसको तस्लीम कर लिया, ये मोमिनीन का फैसला होता है। और जो ऐसा नहीं करता कि हाँ अल्लाह के रसूल की हदीस तो सुन ली, हाँ मानते हैं, लेकिन क्या है कि मेरी समझ में नहीं आती बात, अगर अभी हम इसको मानेंगे तो साइंस वाले एतराज करेंगे, इसलिए इसको बयान नहीं करने का। अगर अभी हमने इसको मान लिया तो इख्तिलाफात होंगे। आपको हमारे यहां आजकल कुछ लोग ऐसी हिकमतें बयान करते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल की हिकमतों से नौजुबिल्ला आगे की लगती है। हिंदुस्तान में दो शादी करने वाली बात समझ में नहीं आती, यानी आपके इस्लामी अहकाम की इजाजत हिंदुस्तान के लिए मुआफिक नहीं है, आप ये कहना चाह रहे हैं। अल्लाह है हकीम की हिकमत यहां मार खा गई, आपकी हिकमत बेहतर है, नौजुबिल्ला मिन दालिक, कोई मोमिन ये सोच सकता है? ये गलत था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गलत काम किया, कोई कह सकता है? लेकिन हम कह रहे हैं ऐसे नहीं कहते, दूसरे तरीके से कहते हैं। हाँ, जिना चलेगा, निकाह साने नहीं चलेगा। हाँ, मुसलमानों का तरीका क्या है? हाँ, अपने दिल पर अगर नहीं समझ में आ रहा है अल्लाह रसूल का फैसला है, सरे सतलीम खम कर देना। गुंजाइश नहीं है कि मैं वाकयात पेश करूं, हमारी साहबियात और माए बहनें जो गुजर चुकी हैं उनका यह मिजाज था, एक बात समझ में नहीं आ रही है, अल्लाह रसूल का हुक्म आ गया, झुक गए, मान लिया, कोई छू चराने की, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है। मोमिनीन को जब अल्लाह और उसके रसूल की तरफ दावत दी जाती है कि उनके मामलात में फैसला करें, तो उनका कौल यह होता है कि हमने सुन लिया और मान लिया, वह उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और यही कामयाब होने वाले। इसका उल्टा माना क्या हुआ कि जो ऐसा नहीं है,
अल्लाह और रसूल की बात मानने को तैयार नहीं होता, अपने फैसले और मसले को हल नहीं करता, वो फलाह पाने वाला नहीं हो सकता। इन दोनों आयतों को नकल करने के बाद दुक्तूर नासिर कहते हैं आगे ये कि चुनांचे, बड़ी प्यारी जामे बात है जो बार बार आती है लेकिन बहुत से मुसलमान मानते नहीं है, कह रहे हैं फला युआरदु शैउ मिनल किताब व सुन्नति सहीहा बिक्यासिन वला रायिन वला गौकिन वला कश्फिन वला कौल शेखिन वला इमामिन व नहवही। लिहाजा अल्लाह की किताब और सही सुन्नत, यानी जो हदीस सही साबित हो गए कि अल्लाह के रसूल का फरमान है, सुन्नत है, तो अल्लाह की किताब और सुन्नत सहीहा का मुआरजा नहीं किया जाएगा, उसको टकराया नहीं जाएगा। मुआरजा माने टकराना, रद्द करना, मुखालफत करना, उसका टकराव नहीं होगा किसी की किसी क्यास से और ना किसी राय से और ना जौक से। जौक मेरी समझ में नहीं आता, मेरा जौक मेरा मजाक इसको कबूल नहीं करता, है ना। मौलाना मौदवी साहब ने कहा ना कि हो सकता है कि मुहद्दिसीन ने जिस हदीस को सही कहा होते, एक इंसान जो मिजाज शनासे रसूल है उसका जौक उस हदीस को ज़ईफ समझे और ज़ईफ कहे। तो किसी का जौक, किसी का कश, हाँ, और ना ही किसी शेख का, पीर साहब का, और ना ही किसी इमाम का कौल या इस जैसे किसी और चीज को कुरान हदीस के मुकाबले में पेश नहीं किया जाएगा और उसको मसदर तलक्की नहीं माना जाएगा कि हमारे इमाम का कौल है, क्यास है, इश्तिहाद है, हमारे पीर साहब का ख्वाब है, हमारे पीर साहब का कश्फ है, कुरान हदीस के सामने कुछ भी नहीं चलेगा। अगर कोई शख्स इन चीजों को मानता है तो वो कुरान की ये दो आयतें, ऐसी बीसियों आयतें, सहाबा कराम के वाकयात और तरीके देखिए जो इन आयतों के मुताबिक है, उसके खिलाफ जा रहा है। किसी की कोई बात नहीं चलेगी। और इस जैसी चीजें शेख ने कहा जिसको लोगों ने मसादिर तलक्की यानी दीन लेने का मसदर माखज बना रखा है, हाँ, इसको ईजाद किया है अहलुल अहवा वल बिदा ने, ख्वाहिशात की परस्तिश करने वाले ख्वाहिश परस्त लोग और अहले बिदत और जो अहले कलाम, अहले फलसफा, अहले तसव्वुफ, अहले रफ्स यानी जो फलासफा मनातिका हैं, राफजी और शिया हैं, और इसी तरीके से सूफी लोग हैं, इन लोगों ने जो ऐसे कवानीन बना रखे हैं, ईजाद कर लिया है कि हम फलां का ख्वाब लेंगे, उनके कश्फ से दीन लेंगे, फलां की राय और इश्तिहाद को लेंगे, ये सारी चीज़ें बिदतियों की इन लोगों की ईजाद की हुई है। ये पूरी एक तारीख है जो एक दो जुमले में हम कह रहे हैं कि कुरान और हदीस से हटकर इन चीज़ों से, ख्वाब से, राय से, क्यास से, कश्फ से और इस जैसी चीजों से दीन को लेना, ये अहले बिदत की ईजाद है। और उनमें कुछ लोगों को जिक्र किया, अहले कलाम, अहले फलसफा, हाँ, और अहले तसव्वुफ, अहले रफ्ज और इन जैसे कुछ दूसरे लोग, आज के जदीद कुछ लोग हैं, उनसे गए गुजरे, वो तो अइमा कराम जो गुजरे हैं कुरान और हदीस के मुकाबले में, अगर सही सच्चा इमाम है, यहां तक के कोई सहाबी है, उसकी बात को भी लेना गुमराही है, जैसा कि साबित है बार बार आप सुनते हैं। इब्न अब्बास ने कहा कि तुम पर पत्थरों की बारिश हो सकती है, मैं कहता हूं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और तुम कहते हो अबू बकर और उमर ने फरमाया। अगर हदीस को रद्द करने के लिए अबू बकर और उमर की भी बात आए तो पत्थर की बारिश होगी, अजाब आएगा। ये एक सहाबी रसूल कह रहे हैं, और ऐसी बहुत सी अकवाल और अहादीस पेश की जा सकती हैं, आयतें पेश की जा सकती हैं। यहां तो ऐसे ऐसे लोगों को माना जाता है, हमारे यहाँ नौजवान उसके पीछे चल रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, फॉलोअर्स बन रहे हैं, जिनको ठीक से कुरान पढ़ना नहीं आता, जो दीन को जानते नहीं हैं, कुरान और हदीस का उलूम दीनिया का इल्म और मालूमात इदराक नहीं रखते, आधी अधूरी मालूमात पर फतवे दे रहे हैं और ये फतवे पूछ रहे हैं, जहालत का पूरा माहौल बना हुआ है। कयामत की निशानियों का आप मुताला कीजिए, उसमें ये चीजें नजर आएगी, छोटों से इल्म लेना, जाहिलों को सरदार बना देना, उनसे फतवा पूछना, जो खुद गुमराह होंगे दूसरों को करेंगे। तो यहां तो ये भी नौबत आ गई है, इंतहाई गई गुजरी बात है। एक आदमी मशहूर होता है, लाख दो लाख उसको उसके फॉलोअर्स और लाइक करने वाले नजर आते हैं, हमारा नौजवान उसको सही मान लेता है। एक कॉन्फ्रेंस होती है, आलमी कॉन्फ्रेंस में भीड़ भाड़ जमा होती है, समझते हैं इतने लोग मान रहे हैं तो ये सही है, ये मियार है, हाँ, फला जगह बहुत बड़े आलिम है। अगर ये किसी के किसी ग्रोह में बड़ा बुजुर्ग होना, जहीन आदमी का होना, यह हक की दलील है, तो दुनिया में कोई गलत नहीं होगा, क्योंकि हर एक के मसलक और मजहब के मानने वालों के यहाँ बड़ी बड़ी शख्सियात, बड़े बड़े जहन नजर आएंगे। तो शेख ने कहा कि ये जो कायदे, ये जो मसादिर तलक्की हैं, ये इन लोगों ने ईजाद किया है। मोमिन बंदे के नज़दीक अकीदा और दीन लेने का मसदर क्या है? कुरान और सुन्नत से सहीहा। ये आ जाए
तो सरे तस्लीम खम कर दे, अपने झगड़े का फैसला इनसे कराए, इनका फैसला हो जाए तो जाहिर बातिन में उसे बेचू चरा मान लेवे। बिल्कुल साफ सीधी बात। हाँ, मौका नहीं है, मैं अगला पहलू पेश करना चाहता हूं और वो ज्यादा वाजे करना चाहता हूं। यहां सिर्फ इतना कहूंगा कि आज मुसलमानों की अक्सरियत मुख्तलिफ जमातों मसलकों के तौर तरीके उसूल जाबते मोटी मोटी बातों को आप अगर लेंगे और इस जो कायदे को जो बहुत सिंपल सादा पढ़ा है और यहाँ मौजूद बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि ये चीज़ें हम जानते थे, इन उसूलों पर परखें तो आपको नज़र आएगा कि मुसलमानों की अक्सरियत इन बुनियादों पर, इस्लाम के कायदे पर, कुरान के उसूल पर, अल्लाह के रसूल और सहाबा कराम के तरीके पर नहीं है। इस्लाम की कुछ बातों को मानते हैं और कई बातों को जो उनकी समझ के खिलाफ है, उनके इमाम की राय और इज्तिहाद के खिलाफ है, उनके पीर साहब के बताए हुए तरीके इबादत बिदती इबादत अस्कार मुराकबात और न जाने क्या क्या उन अकायद के खिलाफ है, तो वो वहां कुरान और हदीस को छोड़ देते हैं, इमाम की पीर की बुजुर्ग की बात लेते हैं। मिंबर रसूल से कह रहा हूं, और ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, हमारी परेशानियों की जड़ और बुनियाद है, दुनिया की रसवाई और आखिरत के अजाब को दावत देने वाला मामला है, बिल्कुल क्लियर, जो अगले सबब से जाहिर होगा। पांचवें नंबर पर जो जिक्र किया और मैं ज्यादा उसी को बयान करना चाहता था आज, वो ये है कि पांचवा कायदा इन्होंने बयान किया, अल ईमानो बि जमीउ नुसूसिल कुरान व सुन्नह, के कुरान और सुन्नत के तमाम नुसूस, नस कहते हैं वाजह दलील को, उसकी जमा नुसूस, उसकी कई किस्में हैं, तो कुरान और हदीस की जो दलीलें हैं नुसूस हैं, उन नुसूस के तमाम हिस्सों को पर ईमान रखना, हाँ, और बाज को बाज की तरफ फेरना। ये पहला ये कायदा जो बयान कर रहे हैं अच्छी तरह से समझे, यानी कुरान और हदीस में जितनी बातें बयान की गई हैं हमारा ये ईमान होना चाहिए कि हम सब मानते हैं, और एक आयत दूसरी आयत से, एक हदीस दूसरी हदीस से जोड़कर देखी जाए, एक आयत से दूसरी आयत को रद्द नहीं किया जाए, एक हदीस से दूसरी हदीस को रद्द ना किया जाए, एक आयत के एक लफ्ज को या हदीस के एक लफ्ज को दूसरी आयत के लफ्ज से दूसरी आयत दूसरी हदीस के लफ्ज से रद्द ना किया जाए। बहुत अहम कायदा है, और यह कायदा ना समझ के बहुत से पढ़े लिखे लोग जो समझते हैं तर्जुमा पढ़ के हम आलिम हो गए, वो ये चीज समझते नहीं है और गलतियां करते हैं, ठोकरें खाते हैं, खुद गुमराह होते हैं, दूसरों को करते हैं। हाँ, आगे देखिए, शेख ने कहा कि कुरान और हदीस के तमाम नुसूस को मान लेना, ईमान रखना, और बाज को बाज की तरफ फेरना, हाँ, एक दूसरे की तरफ फेरकर समझना, कुरान और सुन्नत में कोई फर्क किए बगैर, हाँ, मिन हैसुल कबूल व दलालत वल अमल, कबूलियत के एतबार से, दलालत के एतबार से और अमल के एतबार से। ये जुमला थोड़ा सा वजाहत कर दूं एक दो जुमले में, यानी कुरान अल्लाह का कलाम है, हम पढ़ते हैं मुसहफ में, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौल फेल तकरीरात को हदीस कहा जाता है। अब हमारे यहाँ ये तो फर्क कर रहे हैं ना हम कि ये कुरान है ये हदीस है। कुरान और हदीस में कुछ एतबार से फर्क है कि कुरान अल्लाह तबारक व तआला का कलाम भी है, लफ्ज भी और माना भी अल्लाह की तरफ से है, लेकिन हदीसें जो है वो माना तो अल्लाह की तरफ से है, हाँ, लेकिन अल्फाज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जो अल्लाह ने तौफीक दी उन्हें। फर्क समझें, एक फर्क ये बुनियादी कि वही ये भी है, वही ये भी है, इसलिए उसको वही जली और इसको वही खफी कहते हैं। कुरान वही जली है, कुरान को वही मतलू कहते हैं, ये वो वही है जिसकी तिलावत की जाती है और तिलावत करने पर अजर सवाब है, हदीसों की उस तरीके से तिलावत नहीं की जाती। हाँ, तो अल्लाह तबारक व तआला ने दोनों वही के तौर पर दिया, इसलिए ये दोनों में हम ये जो दो तीन फर्क जानते हैं, इसके अलावा क्या कुरान से हलाल हराम साबित होगा हदीस से नहीं होगा? नहीं, दोनों में फर्क नहीं करेंगे, दोनों में फर्क नहीं करेंगे। जैसे कुरान किसी चीज को हराम करे वो हराम हो जाएगा, ऐसे ही हदीस किसी चीज को हराम करार दे हराम हो जाएगी। कुरान से कोई चीज दीन की साबित हो रही है, इबादत की साबित जैसे हो रही है, हदीस से अगर कोई इबादत का अमल साबित होगा तो उसे कबूल किया जाएगा। दलालत में, उसको अमल में लाने में और उसको कबूल करने में दोनों के दरमियान कोई फर्क नहीं किया जाएगा। और इसमें और भी कुछ उसूल है, हदीस मुतवातिर और हदीस आहाद। हाँ, यहां
काश के मौका होता, उसूली तौर पर हो सकता है हमारे कुछ लोगों को ऐसा लगे कि ये क्या बात कर रहा हूं, लेकिन बहुत अहम ये दीन की बात है, दीन को कबूल करने और मानने के सिलसिले में। जो फिरके, जो लोग आज गुमराहियों का शिकार हैं, कुरान और हदीस के रास्ते से हटे हुए हैं और उसके बावजूद ये समझते हैं कि हम कुरान और हदीस पे हैं, वो ऐसे उसूलों को इख्तियार करके अपने मसलक को तकवियत देते हैं और कुरान और हदीस की बहुत सारी बातों को रद्द कर देते हैं। हाँ, जैसे अब यहां हनफी मसलक में ये कहा जाता है कि वली की शर्त नहीं है, अगर कोई औरत अपनी मर्जी से शादी कर ले बगैर वली की इजाजत के तो शादी हो जाएगी, जबकि हदीस रसूल है, अल्लाह के रसूल फरमाए कि अय्युम इमरातिन नकहत बगैर इज़्न वलीहा फनिकाहुहा बातिल फनिकाहुहा बातिल फनिकाहुहा बातिल, कि जो भी औरत अपने वली के इजाजत के बगैर निकाह करे उसका निकाह बातिल है, उसका निकाह बातिल है, उसका निकाह बातिल है, जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी ताकीद से कह रहे हैं, वो हमारे हम भी मसलक में आप किताबों में पढ़ेंगे कि कहेंगे वली के बगैर भी निकाह किए तो हो जाएगा, क्यों? अब यह हदीस का क्या करेंगे? तो उन्होंने एक उसूल बनाया कि यह अखबार आहाद में से है, यानी मुतवातिर हदीस नहीं है, और कुरान में वली का की शर्त बयान नहीं की गई है, यह गलत है उनकी बात, लेकिन वो कहते हैं कि कुरान में वली की शर्त नहीं है, अब हदीस बयान कर रही है जो आहाद है, तो कुरान पर आहाद के जरिए से ज्यादती करना जायज नहीं है, ये उसूल बना लिया नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, कि कुरान की आयत है जिसमें वली की शर्त नहीं है और ये हदीस वली की शर्त बता रही है, तो ये कुरान पर ज्यादती हो जाएगी, और खबर वाहिद है, अखबार आहाद में से है, इससे कहना जायज नहीं है। ये कायदा आपको समझ में आए ना आए, लेकिन गौर से सुनकर ये सोचिए कि इस एक कायदे की मैंने एक मिसाल दी है, एक मिसाल दी है, हाँ सैकड़ों जो तकलीदी मजाहिब और इन उसूलों को मानने वाले लोग हैं, इस तरह के सैकड़ों अहादीस और अहकामात को रद्द कर दिया जो कुरान हदीस से साबित है, मिसालें बयान की है अल्लामा इब्ने कय्यिम ने, अल्लामा इब्ने दकीकुल ईद ने, अल्लामा नासिरुद्दीन अल्बानी, इन लोगों ने अपनी अपनी किताबों में, के हदीसों के अखबार आहाद के एक उसूल की बुनियाद पर बहुत सी हदीसों का कत्ल कर दिया गया, और हम कहते हैं मुसलमान है, यानी बाज हदीसों को मानकर, बाज आयतों को मानकर, बाज हदीसों को रद्द कर देना। अभी मैं उस मसले पर बहस नहीं कर रहा हूं जिसका मैंने जिक्र किया, वो बहस करूंगा तो असल मौजू रह जाएगा। तो अल्लाह के ये शेख ने कहा कि कुरान और हदीस में दलालत कबूल और अमल के एतबार से फर्क न करना, ना ही कुरान की आयात के मुफरदात के दरमियान, ना सुन्नत के मुफरदात के दरमियान, मुफरदात यानी उसके अल्फाज के दरमियान फर्क करना के ये और ये इस पे मिला के यहां ये करेंगे तो इसको इसके जरिए से रद्द कर दिया गया। अल्लाह के अल्लाह सुबहानहू व तआला ने यह जुमला बयान करने के बाद शेख ने एक आयत और एक हदीस पेश की, आयत जरा लंबी है, दो तीन आयतें सूरह बकरा की, और उसकी तशरीह में एक हदीस पेश की। हाँ, काश के मौका होता इस पर कम से कम आधा एक घंटा बोलना चाहिए, हाँ, ताकि लोग समझें इस तनाजुर में जो मैं आगे बोलने जा रहा हूं, इस आयत और हदीस की रोशनी में अगर आप गौर करेंगे तो मुसलमानों में यहूदियत नजर आएगी, यानी यहूदियों की सिफत। वो कैसे? ये कुरान की आयत पढ़िए, सुम्मा अंतुम हा उलाए तख्तलून अनफुसकुम व तुखरिजून फरीकम मिनकुम मिन दियारहिम, ये सूरह बकरा की आयतें हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो यहूदी थे मदीना में और मदीना के अतराफ में, तीन बड़े बड़े कबीले थे, बनू कैनुका, बनू नजीर और बनू कुरैजा, ये तीन बड़े कबीले थे। तो उन यहूदियों से बहुत सारे मामलात में खिताब किया गया, ये पहले पढ़े लिखे लोग थे, हाँ ताकतवर थे, हाँ जैसे हमारे यहाँ ताकतवर मुल्क जो होते हैं वो सरदारी करते हैं और छोटे लोगों को अपना हलीफ बना के लड़ाते हैं, हथियार बेचते हैं, यही कर काम करते थे ये लोग। मदीना में बसने वाले मुशरिक कबीले दो थे, औस और खजरज के साथ, औस और खजरज दो कबीले थे, इनमें लड़ाइयाँ होती थी और ये यहूदी कबीले उनको लड़ाते थे और लड़ा के उनसे हथियार बेचते थे। हाँ, और फिर इन मदीना के इन दो कबीलों से इन तीनों यहूदी कबीलों के कि क्या कहते हैं मुआहदे थे, हलीफी थी कि मैं तुम्हारा साथ दूंगा, मैं तुम्हारा साथ दूंगा। हाँ, बनु कैनुका कहते हैं खजरज के साथ थे और बनु नजीर और बनु कुरैजा जो है वो औस के साथ थे। जब दोनों में जंग होती तो ये बनु कैनुका खजरज का साथ देते और बनु औस का साथ बाकी दोनों कबीले देते। हाँ, तो उसी तनाजुर में अल्लाह तबारक व तआला ने उनको ये सरजनिश की और कहा सुम्मा अंतुम हा उलाए तख्तलूना अनफुसकुम, फिर तुम ये लोग जो हो ये तुम अपने भाई बंदों को कत्ल करते हो। अनफुसकुम से मुराद इख्वानकुम, ये कुरान का उसलूब है, तफसील का मौका नहीं। तुम अपने भाई बंद को कत्ल करते हो व तुखरिजून फरीकम मिनकुम मिन दियारहिम, और अपने ही में से एक फरीक को, यहूदियों को कह रहा है अल्लाह ताला,
अपने ही में से एक फरीक को घरों से निकालते हो, जिला वतन कर देते हो। हाँ, तज़ाहरून अलैहिम बिल्इस्म वल उद्वान, उन पर गुनाह और सरकशी करते हुए यानी जुल्म और ज़्यादती के साथ उन पर चढ़े जाते हो, चढ़ चढ़ जाते हो, ज़्यादती करते हो। ये तुम काम करते हो, कत्ल करते हो, जिला वतन करते हो, जुल्म और उद्वान करते हो। हाँ, फिर आगे कहा वही यातुकुम उसारा तुफादुहुम, और अगर वो कैदी बनकर तुम्हारे सामने आते हैं तो तुम उनको फिदिया देके छोड़ाते हो, फिदिया देके छोड़ाते हो। वह हुआ मुहर्रमुन अलैकुम इखराजुहुम, जबकि उनका निकालना भी तुम पर हराम था। बात समझे कि अल्लाह यहूदी क्या करते थे, अपने अपने हलीफ का साथ देकर लड़ाई लगाकर जब जंग करते तो बनू कैनुका खजरज के साथ मैदान में है और बनू कुरैजा बनू नजीर औस के साथ मैदान में है, दोनों एक दूसरे को मारते तो बनू कैनुका का यहूदी इधर के यहूदी को मारता, इधर का यहूदी इधर के यहूदी को मारता, कैदी बनाते, घर से निकालते। अब जब कैदी बनकर आते तो उधर का यहूदी बोलता कि मैं जो इनके पास इनका कैदी बनकर आता ना, उसको बोलता कि मैं इसका फिदिया देकर इसको छुड़ाना चाहता हूं, आजाद करना चाहता हूं। तो पूछा जाता, अरे अभी तो तुमने जंग की थी, अब इसको छुड़वा क्यों रहे हो, इसके लिए पैसा दे रहे हो, खर्च कर रहे हो? कहा तौरात में हमको अल्लाह ने हुक्म दिया है कि अगर तुम्हारा कोई आदमी कैदी बन जाए तो उसको फिदिया देके छुड़ाओ। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तौरात में ये अगर तुमको हुक्म दिया गया है कि अपने साथी कैदियों को फिदिया देकर छुड़ाओ तो ये भी तो हराम है कि आपस में एक दूसरे का खून मत बहाओ, ये भी कुरान ने तौरात ने कहा है, घर से मत निकालो, जुल्म ना करो एक दूसरे पे। तो ये तीन हुक्म तुम नहीं मान रहे हो, और बड़ी पाबंदी से लोगों के आर को देखते हुए अब्दुर्रहमान बिन नासिर ने इसकी तफसीर में कहा कि आग पर क्या है, नार पर आग को आर को तरजीह दी इन्होंने कि लोग हमें क्या कहेंगे कि अरे यहूदी यहूदी के काम नहीं आ रहा है, इसलिए जो है उसको फिदिया देते, पैसा देके छुड़ाते थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी इस रविश का जिक्र करके सरजनिश की और आगे कहा अफतुमिनून बिबादिल किताब व तकफुरून बिबाज, क्या तुम अल्लाह की किताब के बाज हिस्से पर ईमान रखते हो और बाज का इनकार करते हो? बड़ी जामे बात, और आज के मौजूदा मुसलमानों के हालात का, दीन के मानने का तज्जिया अगर हम इस आयत की रोशनी में करें तो अगले 5-6 हफ्ता मैं करता रहूंगा और मजमून पूरा नहीं होगा कि हमारे यहां जिस मैदान में आप देखिए आपको ये शक्ल नजर आएगी कि हम मुसलमान अपने आप को बोलते हैं लेकिन कहीं कुछ चीजें मानते हैं, कुछ चीजें नहीं मानते। दीन की कुछ चीजों को कुछ जमातों ने, एक जमात ने हुकूमत कायम करना चाहिए, अब उससे मुतालिक मेहनत कर, दूसरी कोई चीज पेश कर, नहीं नहीं वो हमारी पॉलिसी के खिलाफ है। क्या पॉलिसी है आपकी? अल्लाह और रसूल की पॉलिसी से अलग पॉलिसी है, तो फिर आप दीन का काम मत करो, ये बोलो कि हम सियासत कर रहे हैं, हमारी पार्टी यही है। दावत तबलीग का नाम क्यों लेते हो? दावत तबलीग कर रही है तो पूरा दीन दीन माना जाएगा, अब कहते हो कि ये अहम नहीं है, ये फुरूई मसला, गैर अहम है, अल्लाह और रसूल की कोई बात गैर अहम नहीं है। ये अलग बात है कि सारी अहम बातों में कुछ चीजों का दर्जा ऊंचा है, अकीदा बुनियाद है। अकीदा अगर सही नहीं है तो आप कितनी भी नमाज पढ़ लें, कितना भी रोजा रख लें, कितने भी इबादत कर लें, सब बेकार। और इनके नजदीक अकीदा ही फुरूई मसला बन गया। एक जमात फजाइल पर मेहनत कर रही है, आदाब बता रही है, वो भी चंद चीजों का आदाब, खाने के आदाब बताते, रास्ते के आदाब देख लीजिए, दीनदार शहर में सब बेदीन नजर आएंगे। लोगों को तकलीफ देना उनके लिए कोई मसला नहीं है, ऑटो वाला हो, ठेले वाला हो, दुकानदार हो, मालदार हो, गरीब हो, रास्तों को खराब करेंगे, गंदा करेंगे, उस पर नाजायज कब्जा करेंगे, दीन के खिलाफ। अल्लाह के रसूल ने कहा दीन का अदना दर्जा, तो आप फजाइल वाले दीन को मान रहे हो और मसाइल वाले दीन को नहीं मान रहे हो? अफतुमिनून बिबादिल किताब व तकफुरून बिबाज, ये यहूदियत नहीं है क्या? हराम सूदी लेन देन कर रहे हो, सूदी बैंक से लेन देन कर रहे हैं, मौली साहब का फतवा रास्ता निकाल के जो है हलाल को हराम बना रहे हैं, हराम पैसा लेके नोट चेंज कर दिया, कहा फतवा है मौली साहब का कि वो हराम हलाल हो जाएगा, आपका हराम हलाल हुआ, जिसने तब्दील किया उसका हलाल हराम नहीं होगा? हमारे यहाँ एक साहब ने बताया हराम पैसा आता है तो दुकानदार के पास जाते हैं, बोलते हैं ये नोट लेके दूसरे नोट दे दो, तो कहा इस तरह हलाल हो गया, तो आपका हराम, ये मौली साहब ने बताया नुस्खा। तो मैंने मुझसे जब किसी ने आके पूछा, मैंने कहा बताइए कि आपका हराम ऐसा करने से हलाल हो गया, तो उस बेचारे दुकानदार का हलाल हराम नहीं हुआ, बैठे बिठाए वो बेचारा धंधा कर रहा है और आपने उसके हलाल को हराम बना दिया, कहा सिर्फ हलाल ही होगा। एक साहब ने पूछा कि हमारे मदरसे में एक मामला हुआ, मुझको उससे खटक है, वो हनफी मसलक के मानने वाले थे, मैंने जिक्र किया इससे पहले,
कहा वो क्या? कहा वो जो चमड़े का पैसा आया तो कुछ गरीब बच्चों को बुलाया और कहा कि ये हम आपको तफवीज कर रहे हैं, तमलीक कर रहे हैं, मालिक बना रहे हैं। अब उनको मालिक बना दिया। अब उसके बाद जो है उनसे कहा गया कि आप मदरसे को हिबा कर दो। बच्चों ने हिबा कर दिया। तो वो साहब जो थे ट्रस्टी थे मदरसे के, कहा मैं नया नया बना हूं लेकिन ये चीज देख के मुझे बड़ा अजीब सा लगा। मैंने कहा ये क्या है? तो कहने लगे कि ये हमारे फला फला आलिम ने, अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह साहब ने लिखा है, ऐसा करने से हलाल हो जाएगा, जो गरीबों का हक है वो मदरसे में दिया जा सकता है। हाँ, दलील वो देते हैं हनफी मसलक में कि अल्लाह के रसूल सल्लम घर में गए, गोश्त की खुशबू आ रही थी, हांडी चढ़ी थी, तो कहा कि ये जो है गोश्त है, आज हमारे घर गोश्त है। हज़रत आयशा ने कहा वो हमारे लिए जायज़ नहीं। क्यों? कहा क्यों क्यों जायज़ नहीं है? कहा वो बरीरा, जो उनकी आज़ाद करदा लौंडी थी हज़रत आयशा की, कहा बरीरा को सदके के तौर पर दिया गया और हम लोगों के लिए सदका हराम है, अहले बैत के लिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लहा सदकतुन वलना हदिया, उनके लिए सदका है, हमारे लिए हदिया है। वो सदके की हकदार है, यानी ज़कात की, सदके की हकदार है, तो उनको सदका दे दिया गया। अब वो मालिक हो गई ना, अब वो मालिक हो गई तो मालिक की हैसियत से वो किसी मालदार को भी खिलाते हैं तो कोई बात नहीं है, वो ज़कात अब थोड़ी रह गई। तो वही बात यहां पेश कर रहे हैं, मारो घुटना टूटे सर, कहां का इस्तेदलाल, कहां की दलील। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आपका क्या कहना है? मुझे इत्मीनान नहीं है, मैं जानता हूं आप अहले हदीस हैं, लेकिन आपसे पूछ के मैं इत्मीनान चाहता हूं। तो क्या जवाब है? मैंने कहा डायरेक्ट कहूं तो ये यहूदियत है। उनसे यही जवाब दिया मैंने कि यहूदियत है। जैसे अल्लाह के रसूल अल्लाह ताला ने कुरान में जिक्र किया कि इतवार के दिन मछली, शनिचर के दिन मछली मारना मना है, जुमा को जाल लगाया, इतवार को निकाला और कहा कि हमने शनिचर को शिकार कहाँ किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हमारे मालेगांव की जबान में होशियारी। इसी तरीके से जो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह की लानत हो यहूद पर, अल्लाह ने जानवर की चर्बी को उन पर हराम किया तो उन्होंने क्या किया? चर्बी को पिघलाया, बेचा और उसकी कीमत खाई। कहा हम चर्बी कहाँ खा रहे हैं? मैंने कहा ये ऐसा ही तरीका है। और फिर ये हदीस मैंने खुद बयान की और उनको बताया कि ये गलत इस्तेदलाल है। मेरा सवाल ये है कि अगर उस बच्चे को जिसको आपने मालिक बनाया आपके मदरसे में कि ये तमलीक कर दी हमने, अब बच्चा बोलने लगा कि मेरे घर की छत टपकती है, आपने मुझे 5 लाख दिया, 3 लाख रुपये का मैं वो छत बनाना चाहता हूँ, हाँ तो आपके मदरसे वाले इजाज़त देंगे कि हाँ जाओ छत बनवा लो? हाँ नहीं देंगे। मैं फिर मालिक कहाँ बनाया? अगर मैं मालिक हूं किसी पैसे का तो मेरा इख्तियार है ना। आपके पास अगर 10 लाख रुपया है तो मैं आके आपसे कहूंगा कि 10 लाख रुपया हिबा कर दो और आप कर देंगे जिसके मालिक हैं आप? तो ऐसा करने से मालिक बनाया कहां आपने? उन बच्चों को जिस तरह आप कह रहे हैं कि आप मालिक हैं आप दे दो, तो आप दूसरे मालिकीन को शहर में जाके बोलोगे कि तुम जितने मालिक को दे दो? यहां 2.5% देने में लोग आनाकानी करते हैं, ज़कात पूरा देंगे। हाँ आप उस बच्चे को जितना दे रहे हो उतना बोल रहे हो दे दो, हिबा कर दो। कितनी अजीब और गरीब बात है, कितना खुला धोखा है। हा? तो ये मैं अर्ज ये करना चाहता हूं, ये 2-4 मिसालें दी मैंने अभी, कहा कि अगर मैं कई खुतबा मिसालें बयान करने में दे दूं कि हमारे यहां आज जितने बिदती हैं कुरान हदीस और अहले सुन्नत वल जमात से हटकर, और खुल के कहूं कि अहलुल हदीस के अलावा आप जितने ग्रोह को देख लें आपको ये रविश नजर आएगी, उसूलन अहले हदीसों में अमलन नजर आएगी, अहले हदीसों में अमलन। कि हम मानते तो हैं कि कुरान और हदीस में जो आ जाए मान लेना चाहिए, लेकिन अमल में हमारे यहां कुछ मानते हैं कुछ नहीं मानते। जमात को हमारे यहां खास तौर से जमात और इज्तिमाइयत को जैसे मानते ही नहीं अहले हदीस, सब सदर और सेक्रेटरी कुछ भी हो उसका इल्जाम उनके ऊपर, आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं। हाँ तो बहरहाल मैं ये कह रहा हूं जितने बिदती हैं जहां जहां वो बिदत कर रहे हैं वहां वहां कुरान और हदीस को नहीं मान रहे हैं, जहां जहां वो शरीयत और कुरान हदीस के खिलाफ कर रहे हैं वहां वहां वो बाज चीजों का इनकार कर रहे हैं। अब वो अमली तौर पर हो या उसूली तौर पर, अगर सिर्फ अमल में इनकार है तो ये अमली कुफ्र है, और अगर उसूलन इनकार कर दिया कुरान हदीस का तो ये अकीदे का कुफ्र है, आदमी इस्लाम से बाहर हो जाएगा। और ये जो रविश ऊपर वाली बात और नीचे वाली बात यानी जो मैंने बयान की है, सर तस्लीम खम कर देना, कुरान हदीस में तफरीक ना करना। आप देखिए कि कुछ ऐसे लोग आते हैं कि हिंदुस्तान में भी, अभी मैं नाम नहीं लूंगा, पाकिस्तान में जावेद गामिदी उसकी कबील का यहां एक अलीगढ़ में, ये कुरान मानो हदीस की जरूरत नहीं है तो कुरान और हदीस में तफरीक कर रहे हैं। हमारे यहां कुछ लोग हैं बाज हदीसों से, अली इंजीनियर और फला जिनसे हमारे नौजवान मुतासिर है, वो बाज तारीखी वाकयात को लाकर कुरान और हदीस का रद्द करते हैं।
कि देखिए इससे अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की ये मजम्मत साबित हो रही है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा की गलती साबित हो रही है, फला कि उसको बुरा मानो। और हमारा नौजवान लड़ता है मौलवियों से आके, आपने उसको ऐसा कह दिया, यजीद को रहमहुल्ला कह दिया, मिंबर से उतारो, मस्जिद से निकालो। कौन यजीद? जिसको बुरा समझना, आप ईमान का हिस्सा समझ रहे हो, आपका इंजीनियर आपको सिखा रहा है राफजियों का एजेंट बनके, और आप उसको मान रहे हो। उस यजीद पर बहुत से सहाबाए कराम ने बयत की थी, अमीरुल मोमिनीन माना था, तो वो आपसे ज्यादा बुजदिल थे, आप बहुत बहादुर हैं, और आज ये बहस निकाल कर आप कोई दीन की खिदमत कर रहे हो। तो ये जो बातें कह रहा हूं, वक्त नहीं रहा, ये आज हमारे यहां आज के माहौल में जो गुमराहियां हैं, फिक्री इंतशार है, खराबियां हैं हमारे समाज और माशरे में। एक तरफ हमको दिखता है कि बहुत सी मस्जिद है, मस्जिद में लोग जा रहे हैं, दीनदारी का मुजाहरा कर रहे हैं, दूसरी तरफ हरामखोरी है, बेहयाई है, जिना की कसरत है, जिना आम है, हमारी पेशानी पर बल नहीं है। अभी दूसरी तीसरी शादी की बात करें तो हमारी खवातीन के नाक भौं चढ़ जाएगी, मौलवी क्या बोलता है। ये मौलवी नहीं बोल रहा है, अल्लाह रसूल कह रहे हैं, ये मसाइल का हल है। पूरे कुरान और हदीस पर जब आप अमल करेंगे तो पूरे कुरान और हदीस पर अमल करने की बरकत मिलेगी। बास को मानेंगे, बास को नहीं मानेंगे तो ये बरकतें नहीं मिलेगी। आपके घर के चूल्हे में ठंडक हो सकती है, आप परेशान रह सकते हैं, अगर कुरान के कुरान और हदीस के बाद हिस्सों को माना और बाद हिस्सों को नहीं माना तो आपका ईमान, आपका अमल, आपका मनहज बेकार। अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां ऐसी चीज कबूल नहीं है। हाँ, ये मैं जो कह रहा हूं इस पर एतराज ना करें। हाँ, कशफ शुभात के जो दुरुस्त सुने हैं, पढ़े हैं जिन लोगों ने, वो देखे कि भाई सहाबा कराम के जमाने में पूरा दीन मानने वाले, जिन्होंने सिर्फ मुसैलमा कज़्ज़ाब को नबी मान लिया, कुरान मानते थे, तौहीद मानते थे, हदीस मानते थे, रोजा रखते थे, नमाज, एक दूसरे को नबी मान लिया, इस्लाम से खारिज हो गए, ज़कात देने से इनकार किया, सहाबा कराम ने किताल किया, उनमें से बास को काफिर माना, बास को बागी माना, एक चीज का इनकार। हम कितनी चीजों का इनकार कर रहे हैं, ये अलग बात है कि अगर तावील कर रहा है कोई आदमी, तावीलन अगर कर गलत है तो हम उसको काफिर का फतवा नहीं देंगे। काफिर किसी मुअय्यन को कहना ये एक अलग बहस है, लेकिन कुरान और हदीस की इस रोशनी में, हाँ, अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि क्या तुम बाज़ किताब पर, किताब के बाज़ हिस्से पर ईमान रखते हो, बाज़ का कुफ्र करते हो। आगे की आयतें पढ़े, फमा जजा ओ मैया फलो दालिका मिनकुम, तो जो शख्स तुम में से ऐसा करेगा तो उसकी जजा नहीं है मगर क्या, उसका बदला क्या है, इल्ला खिज़्युन फिल हयातिद दुनिया, दुनिया की जिंदगी में रुसवाई, बेइज्जती, खिज़्य। ये अल्लाह ताला का कुरान और कलाम बोल रहा है जिसको हम मानते हैं। आज मुसलमान जो जिल्लत और रुसवाई का शिकार है, जिसको सबसे ज्यादा इज्जत वाला होना चाहिए, वो सबसे ज्यादा बेइज्जत है। ये अल्लाह ने उस बेइज्जती की एक वजह इन आयतों में बताई कि ये यहूदी सिफत, उस हदीस को भी जहन में रखिए, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुमसे पहले के लोगों के नक्शे कदम पर हू बहू चलोगे, तो यहूदियों की ये सिफत आज मुसलमानों में आपको जगह जगह नजर आएगी। कुछ चीजें मान रहे हैं दीन की, कुछ चीजों को रद्द कर रहे हैं, उसूलन रद्द कर रहे हैं या अमलन रद्द कर रहे हैं, ऐसा कर जरूर रहे हैं। तो उसका नतीजा अल्लाह कह रहा है, हम शिकायत नहीं कर सकते। हाँ, कुछ लोग लिखते हैं ना कि इतना जुल्म हो रहा है, मस्जिद तोड़ दी गई, मुसलमानों के घर पर बुलडोजर चल रहे हैं, इतना जुल्म और ज्यादती हो रही है, इज्जतें लूट रही है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आ रही है? इसलिए नहीं आ रही है कि आप लोग और हम लोग पूरा दीन मानते ही नहीं है। हमारे यहाँ शिर्क हो रहा है, बोलते हैं आंखें बंद कर लो, मसलक का इख्तिलाफ इसको मत छेड़ो, कोई बिदत कर रहा है उसको रद्द मत करो, मतलब बिदत को कबूल कर लो, तो बास को मानो, बास को मत मानो। तो जो ऐसा करेगा उसके लिए दुनिया में रुसवाई है, वह यौमल कियामत युरद्दूना इला अशद्दिल अज़ाब, और कयामत के दिन वो सख्त तरीन अजाब की तरफ पलटा जाएंगे, जहन्नम का भयानक अजाब। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, और तुम अल्लाह उससे गाफिल नहीं है जो तुम करते हो। यहां इतनी ही आयत पेश की, लेकिन मैं अगली एक आयत भी पेश कर रहा हूं, इसलिए शेख अब्दुल रहमान बिन नासिर ने कहा कि ये अमल यहूदियों का क्यों ऐसा था, हमारा क्यों ऐसा है, जानते हैं लेकिन मानते नहीं है, क्यों? उसकी वजह अगली आयत में बयान की, उलाई का लजीन अश्तराउल हयात दुनिया बिल आखिरा, ये यही वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया की जिंदगी को आखिरत के बदले में खरीद लिया है। दुनिया को हम तरजीह दे रहे हैं, आखिरत को भुला बैठे, यकीन ही नहीं है जन्नत जहन्नम पे, या फिर ये सोचते हैं देखा जाएगा। ये कारोबार की तरह नहीं है कि आप कहें जो सबका होगा मेरा भी होगा, चल जाएगा। हाँ, एक डुबकी लगाएगा ना, बुखारी की हदीस आपने बहुत मर्तबा सुनी है, दुनिया में जिसने कभी दुख नहीं देखा हो, जहन्नम में एक गोता लगा के निकाला जाएगा तो कहेगा कि सुख क्या है, आराम क्या है, मुझे मालूम ही नहीं है। कितने खतरनाक जहन्नम है, अजाब है। और उस बारे में अल्लाह ने आगे कहा कि उस आखिरत को छोड़कर दुनिया की जिंदगी के पीछे ये लोग पड़े हैं। हाँ, फला युखफ्फ, उसको खरीद लिया, फला युखफ्फ अन्हुमुल अज़ाब वला हुम युनसरून, तो अब ये लोग जो जहन्नम में डाले जाएंगे ना, तो ना इनसे अजाब में तखफीफ होगी, मुसलसल चलेगा,
और हल्का भी नहीं होगा, आदत पड़ जाएगी और झेलने की ताकत हो जाएगी, ऐसा नहीं है। ना उसमें तकफीफ होगी और ना ही उनकी मदद की जाएगी। शेख ने इस आयत के बाद एक हदीस पेश की, बहुत गौर से वो हदीस सुनिए और खुतबा हम खत्म करते हैं। हाँ, अम्र बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, मुस्नद अहमद इब्न माजा में है, साहिब मजमाउ ज़वायद ने इसे जो है मकबूल रवायत कहा है, सही कहा है गालिबन। हाँ, वो कहते हैं कि एक जमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाप दरवाजे पर बैठी हुई थी, यानी आपके घर के पास कुछ लोग सहाबा कराम मौजूद थे, तो उनमें से बाज़ ने कहा, अलम यकुलिल्लाहु कदा व कदा, क्या अल्लाह ने कुरान में ऐसा ऐसा नहीं कहा, और दूसरे लोगों ने कहा क्या अल्लाह ने ऐसा ऐसा नहीं कहा। मतलब एक जमात ने जो बातें पेश की कि कुरान में ये आयत ऐसे है, तो उसके जवाब में उसके मुखालफत वाला एक बज़ाहिर माना देने वाली आयत का पढ़ा कि ऐसा ऐसा नहीं कहा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको सुना, फसम आ रसूल अलैहि वसल्लम फ़खरज, आप बाहर निकले, फ़कान नमा फोके फ़ी वजह ही हब्बुर्रुमान, तो आपके गुस्से से आपकी हालत ऐसी थी जैसे आपके चेहरे पर अनार के दाने निचोड़ दिए गए हों, गुस्से से आपका चेहरा सुर्ख हुआ जा रहा है। हाँ, कुरान की कुछ आयतों को पेश करके कुरान की कुछ आयतों को उसके रद में पेश किया जा रहा है, तो आपकी ये कैफियत हो गई। फ़काला, और आपने कहा अफ बेहाजा उमिर तुम, हाँ आओ बेहाजा बोए तुम, क्या तुमको इस काम का हुक्म दिया गया है या ये पैगाम देकर भेजा गया है। यह हदीस इस लायक है, इंशाल्लाह मैं किसी मौके पर इस पर पूरी तकरीर दर्श दूंगा इंशाल्लाह, आज इसकी बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि हमारे नौजवान जो हैं ज़्यादा उसी काम में मशगूल हैं जो बेकार है, जिसका कोई फायदा, जो उनसे ताल्लुक ही नहीं रखता, जो हुकूमत के करने का है। हमारे नौजवान जो जज्बाती होकर किसके उसके शिकार होते हैं ना, साजिश का, हुकूमत ये कायम होना चाहिए और फला मुर्ताद हो गया। अगर हुकूमत कायम हो गई तो उसका काम है, काजी और हाकिम का काम है, जो वो आप करेंगे चलते फिरते कि एक आदमी मुर्ताद हो गया तो गोली मार दो, आपका काम है। अगर इस्लामी हुकूमत हो भी तब भी क्या ये आम आदमी का काम है? नहीं है। जो हमारा काम नहीं है हम उसमें दिमाग खपाते हैं, पूरी दुनिया का एक चांद। ऐसी और भी बहुत सी बातें बहस जिसमें सिर्फ वक्त का जिया, काबिलियत का मुजाहरा, उलमा की बेइज्जती, और ये तासुर देना कि आपको बहुत समझता है, कुछ नहीं समझता, जाहिल हैं ये लोग, ये बहस करने वाले, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुमको इसका हुक्म दिया गया, इसके साथ महबूस किया गया कि अंतजरीबु किताब अल्लाह बादहु बेबाज, कि अल्लाह की किताब को एक दूसरे से तुम टकराओ, रद्द करो। बहुत सारे लोग ये कर रहे हैं, मुनकरीन हदीस बिदती जितने भी हैं अपनी बात को सही बोलने के लिए रद्द करते हैं उसका। अल्लाह के रसूल, आप बोलेंगे पुख्ता कबर बनाना, साबित करो। अल्लाह के रसूल ने हजरत अली से तोड़ा दिया, कहा हजरत अली ने तोड़ा, अल्लाह के रसूल के जमाने में कोई औलिया थोड़ी थे, वो मुशरिकीन की पक्की कब्रें थी, इसको तोड़वाया था, ये दलील दे दी। और सामेईन में भी ऐसे लोग हैं, नारे तकबीर अल्लाह अकबर, क्या बात कही शेख ने, क्या हदीस नहीं पढ़ी। अब ये एक हदीस इस तरह की बात कह के आपने मुतमईन कर दिया कि पक्की कब्र औलिया की बना सकते हो, जबकि हदीसें मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रों को पुख्ता करने, चूनागश करने से मना किया, उस पर लिखने से मना किया, हमारा कब्रस्तान बोर्ड से भरा हुआ है। कल एक कब्रस्तान में एक साहब ने मुझसे पूछा कि इतनी आपके यहाँ बाहर के थे इतनी पार्टियां लगी हैं। मैंने कहा हम तो समझते थे कि सिर्फ बरेलवी हजरात ये करते हैं। मैंने कहा हाँ, यहाँ देवबंदी हजरात भी करते हैं, बाद अहले हदीस भी कर जाते हैं, जो साफ साफ मना है ये नहीं मानते, बाज़ को मानना बाज़ को नहीं मानना उसमें भी जोड़ लीजिए। अल्लाह के रसूल की कितनी साफ हदीस है कि अल्लाह की लानत है यहूद और नसारा पर, अपने अंबिया की कब्रों को मस्जिद बना लिया। अंबिया की यहां औलिया बोल रहे हैं, जाहिलियों का था, ये बरेलवी हजरात कह रहे ना कि अल्लाह के रसूल के जमाने में औलिया की कब्रें थी, नहीं थी, जाहिलों की थी, काफिरों की थी, इसलिए तोड़वाया। ये अल्लाह के रसूल अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल अंबिया की कब्रों के बारे में कह रहे हैं कि अंबिया की कब्र पर अगर किसी ने मस्जिद बनाई तो उस पर अल्लाह की लानत है। अब बताइए ये मानने के लिए तैयार है? नहीं मानेंगे, तावील करेंगे, घुमाओ फिराओ करेंगे, फला और फला की कौड़ी लाएंगे, अल्लाह के रसूल की हदीस का रद्द करेंगे, फिर भी अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाले बोलेंगे अपने आप को, और हमें कहेंगे गुस्ताख है। गुस्ताख तो आप हुए क्या? आपकी बात को तोड़ मरोड़ रहे हो, मानने को तैयार ही नहीं हो। तो अल्लाह के रसूल कह रहे हैं कि तुम बाज को बाज से टकराते हो, यही काम मुनकरीन हदीस करते हैं, कुरान हदीस का, कुरान कुरान का टकराव बता के जो सही साबित शुदा माना है उसको रद्द कर देंगे। हाँ, आगे इन नमा जल्लतिल उमम कबलकुम फी मिस्ल हादा, अल्लाह के रसूल ने कहा तुमसे पहले की उम्मतें इसी किस्म की बातों से गुमराही का शिकार हो गई, गुमराही में पड़ गई।
अब पहले की उम्मत है इसकी वजह से गुमराह हुई, और अल्लाह के रसूल ने कहा तुम भी पहलों के नक्शे कदम पर चलोगे, मतलब ये उम्मत भी इसी रास्ते पे चल के गुमराह होगी। और आज हम आंखों से देख रहे हैं, कुरान हदीस का थोड़ा सा मुताला कीजिए और गिर्दो पेश में नजर दौड़ाइए तो आपको सोशल मीडिया पर ऐसे जाहिल और ऐसे कुरान हदीस को रद्द करने वालों की भीड़ नजर आएगी। हाँ, फला मसलक, फला इमाम, डॉक्टर असरार, फला अल्लामा, हाँ, कुरान हदीस को रद्द कर रहे हैं। डॉक्टर असरार साहब को देखिए, वहदतुल वजूद पेश कर रहे हैं और हमारे यहाँ कुरान की बड़ी अच्छी तफसीर कर रहे हैं। हाँ, काश मौका होता। हाँ, ये लोग समझकर गुमराह लोगों के पीछे जा रहे हैं। चुनांचे कहा इन्नकुम लस्तुम मिम्मा हाहुना फी शैइन, यहां जो चीजें तुम बयान कर रहे हो इसमें तुम कुछ भी नहीं हो, तुम्हारा ये काम भी नहीं है। अल्लाह के रसूल ने आगे फरमाया उन्ज़ुरु अल्लज़ी उमिरतुम बिही, ये उसूल बना लीजिए जो आखिरी दो जुमला है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हमारी कामयाबी और नाकामयाबी की बुनियाद इस पर है कि देखो, गौर करो किसका तुमको हुक्म दिया गया है। शरीयत में अल्लाह रसूल ने कहा है जो काम करने के लिए उस पर अमल करो, फअमलु बिही, उस पर अमल करो, लेकिन ये हमसे नहीं होगा। हाँ, वह इवल्लज़ी नुही तुम अन्हु फन्तहु अन्हु, और जिससे तुमको मना कर दिया गया है उससे तुम बाज आ जाओ, उससे तुम बाज आ जाओ। जैसा कि मैंने बताया कि साहिब मजमू ज़वाइद ने इसके रिजाल को सिकात और हदीस को सही कहा है। इसकी तशरीह इंशाअल्लाह दूसरे मौक़ों पर दूसरे अंदाज में होती रहेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि वो हमें अपनी इस्लाह की तौफीक अता फरमाए, हमें कामिल मोमिन बनाए। हम अपने आप को फरेब देकर इस्लाम की कुछ चीज़ों पर अमल करके, कुछ चीज़ों को मानकर अपने आप को कामिल मोमिन और जन्नत में जाने वाला तसव्वुर करते हैं, ये हमारी भूल है कुरान और हदीस की तालीमात की रोशनी में। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस भूल को सुधारने और फिर उसके मुताबिक हमें ईमान और दीन को इख्तियार करने की तौफीक अदा फरमाए और उसकी बरकत से दुनिया और आखिरत में कामयाबी दे। बारक अल्लाह लना वलकुम फिल कुरान अल मजीद व नफ़ाना व इय्याकुम बिल आयात।